वेलकम टू ऑडियम क्लिनिक। आज जड़े भाई आसी प्री एम्प्लॉयमेंट हियरिंग चेकअप करने गोटे नुआ जॉब होता जो कंपनी टोटल बॉडी चेकअप करने सी ऑडियम क्लिनिक को बाछी कानर चेकअप करने। आम प्रथम ऑटोस्कोपी एग्जामिनेशन करूँ जो आम दुई पट जाक कानर इयर केनाल और टिम्पानी मेम्ब्रेन देखी। तापर तांको हेडफोन पिंधाई दुई पट जाक कानर थ्रेशोल्ड बाहर करूँ आ थ्रेशोल्ड पूरा नॉर्मल थिला। तो तापर आमे रिपोर्ट हैंड ओवर करूँ।